समीर जी, आपके लिए बहुत प्यारा शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। बहुत प्यार से लिखे हैं शायरी को। चलिए शायरी स्टार्ट करते हैं। समीर जी, खुदा करे वो लम्हा कभी ख़त्म ना हो, कि खुदा करे वो लम्हा कभी ख़त्म ना हो, जिस लम्हे में तुम मेरे साथ होते हो, जिस लम्हे में तुम मेरे साथ होते हो। आई लव यू समीर जी, बहुत प्यार करते हैं जी हम आपसे। आई लव यू माई स्वीट हार्ट।